Assalamu alaikum rahmatullahi barakatuh. Dear watchers, dear subscribers, main hu motivational speaker, leadership business coach, master's trainer, educational trainer, professor M.A. Raza. Afaq series new English book 4 page number 9 se aap jo hai wo video dekh rahe hain aur sun rahe hain. सो लेट्स गेट स्टार्टेड. यहाँ से जो है वो इसको स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले आप तस्वीर को देख लें. आप तस्वीर से जो है ना वो स्टोरी फेच कर सकते हैं बच्चों को तस्वीर दिखा के कि बेटा ये देखें कितना अजीब सा हो रहा है. तो अब हम जो है ना स्टोरी को पढ़ते हैं कि इसके अंदर जो है वो क्या सूरत हाल है. ठीक है जी. सो लेट्स गेट स्टार्टेड. इन द evening when Obo was returning home, his foot suddenly got trapped in a snare. Before he could understand what happens, he found himself hanging on a tree upside down. He screamed for help, but all other animals kept watching him from behind a tree. After a few minutes they came out. Jojo, the giraffe, laid him down on the ground. He was unconscious when he came round. He saw some bread slices hanging over him. Master Lion ordered him to hoop and eat the slices. He hoped. Each time he hooped, the slices would get higher and higher. He was tired and feeling ashamed and embarrassed. There were tears in his eyes. Master Lion roared and said, whoever will tease other animals, I will punish him badly and throw him out of the jungle. It is very bad to make fun of others and be rude to your elders. I hope you have all understood well. Obo wouldn't stay with us anymore. I'll tell you this word. The explanation of this word in translation. Stay with us anymore. Obo was crying and seeking forgiveness. He promised everyone to be a good rabbit forever. He also excused Father Tortoise for his behavior. Ona and other animals pleaded and Master's Lion to forgive Obo. Master Lion was kind enough to give Obo one more chance to stay in the jungle. The next day he helped Ona to make muffins and others in decorating the party hall. All animals celebrated Chicky's victory with great fun and pleasure. Let's get translations. In the evening, शाम के वक्त, when Obo was returning home, जब Obo घर को लौट रहा था, his foot suddenly got trapped, उसका पाँव जो है ना एक फंदे में फंस गया, in a snare, एक फंदे के अंदर, या एक जो है वो रस्सी के जो है वो गिरा के अंदर, before he could understand, इससे पहले कि वो कुछ समझ सकता, what happened, क्या हुआ, he found himself, उसने अपने आप को पाया, hanging, लटकते हुए, on a tree, upside down, एक दरख्त के ऊपर अपने जो उसका सीधापन है वो नीचे की तरफ था, यानी उसका मुंह जो है वो जमीन की तरफ था. He screamed for help. वो चीखा चिल्लाया मदद के लिए. But all other animals kept watching him. लेकिन दूसरे जो एनिमल थे वो उसको देख रहे थे. From behind a tree, एक दरख्त के पीछे से. After a few minutes, कुछ देर बाद they came out, वो बाहर निकले. जोजो द जिराफी, जिराफी का नाम था जी जोजो, लेड हिम डाउन ऑन द ग्राउंड, उसने रानमाई की उसकी जो है वो ज़मीन की तरफ. ही वॉज अनकॉन्शियस, वो जो है वो एक तरह से बेहोश सा था. वेन ही केम राउंड,
जब वो उसकी तरफ आया, ही सा सम ब्रेड स्लाइसेस, उसने देखे कुछ ब्रेड जो है वो स्लाइसेस, सम ब्रेड स्लाइसेस, कुछ जो रोटी के टुकड़े हैंगिंग लटके हुए थे ओवर हिम उसके गिर्द। मास्टर लाइन ऑर्डर्ड हिम टू हूप एंड ईट द स्लाइस। मास्टर लाइन ने हुक्म दिया, या मालिक जो है वो शेर ने हुक्म दिया टू होप के बढ़े एंड ईट द स्लाइसेस, और टुकड़ों को खा ले। ही होप्ड एंड होप्ड एंड होप्ड, बस उसने खुद को सिरकाया सिरकाया और सिरकाया, या खुद को रोटी के टुकड़ों की तरफ बढ़ाया। ईच टाइम, हर दफा, ही होप्ड, वो कोशिश करता, द स्लाइसेस वुड गेट हायर, लेकिन जो रोटी के टुकड़े थे वो और ऊंचे चले जाते, एंड हायर, और ऊंचे हो जाते। ही वॉज टायर्ड, वो थक गया, एंड फीलिंग अशेम्ड, और शर्म महसूस करने लगा, एंड एम्बेरेस्ड, और बेइज्जती महसूस करने लगा, या अपनी बेइज्जती महसूस करने लगा। देयर वर टीयर्स इन हिज आइज, उसकी आंखों में आंसू थे। मास्टर लाइन रोड, मालिक शेर चिल्लाया एंड सैड, बोला। मास्टर को आप उर्दू में भी, आपको पता, मास्टर ही बोलते हैं, तो मास्टर ही जो है ना वो। हाउएवर, ताहम, हूएवर, सॉरी दिस वाज नॉट हाउएवर, हूएवर, कोई भी, विल टीज अदर एनिमल्स, जो दूसरे जानवरों को तंग करेगा, आई विल पनिश हिम, मैं उसे सजा दूंगा, बैडली, बड़ी बुरी तरीके से, बहुत शिद्दत से, या मतलब बहुत ज़्यादा सजा दूंगा। एंड थ्रो हिम, और उसे फेंक दूंगा, आउट ऑफ द जंगल, जंगल से बाहर। इट इज़ वेरी बैड, ये बड़ा ही तकलीफ दे होगा, टू मेक फन, ये बहुत बुरा है कि मजाक उड़ाया जाए ऑफ अदर्स, दूसरों का, एंड टू बी एंड बी रूड टू योर एल्डर्स, और अपने बड़ों से जो है वो रूड हुआ जाए, या इतना अहमकाना जो है वो रवैया रखा जाए, गसीला रवैया रखा जाए। आई होप, मुझे उम्मीद है, यू हैव ऑल अंडरस्टूड, के तुम्हें सब समझ आ गया होगा। वेल, ओबो वुड नॉट स्टे विद अस एनी मोर, तो ओबो वुड नॉट, दिस इज द वर्ड, वॉन्ट मीन, वॉन्ट जो है वो अमेरिकन जो है वो आप इसको जो है ना वो स्लैंग तो नहीं बोलेंगे, लेकिन स्लैंग इंग्लिश के अंदर भी जो है ना वो यूज़ होता है, बट डेली लाइफ के जो डेली इंग्लिश उनकी है उसके अंदर जो है वो यूज़ होता है, कि लफ्ज़ों को इकट्ठा करके, वुड नॉट वर्ड था जी, वुड नॉट, तो उसको जो है ना वो शॉर्टन फॉर्म में वॉन्ट लिखा गया है, स्टे विद, और इसको आपने पहले वॉन्ट पढ़ाना है और फिर साथ वुड नॉट बच्चों को समझाना है। स्टे विद अस एनी मोर, वो हमारे साथ जो है, ओबो जो हमारे साथ मजीद नहीं रहेगा। ओबो वाज क्राइंग, ओबो चिल्ला रहा था, एंड सीकिंग फॉरगिवनेस, और माफ़ी मांग रहा था। ही प्रॉमिस्ड एवरीवन, उसने हर एक से जो है ना वो वादा किया, या मुआहदा किया, टू बी आ गुड रैबिट फॉर एवर, हमेशा के लिए एक अच्छा खरगोश बनने का। ही आल्सो एक्सक्यूज्ड, उसने भी माफ़ी मांगी, या उसने माफ़ी मांगी, फादर टॉर्टोइस, यानी उसने जो फादर टॉर्टाइस था उससे भी माफ़ी मांगी, फॉर हिज बिहेवियर, अपने रवैये की। ओना ओना एंड अदर एनिमल्स, और दूसरे एनिमल्स प्लेडेड विद मास्टर लाइन्स, उन्होंने भी दरख्वास्त की मास्टर लाइन को टू फॉरगिव ओबो, कि वो ओबो को जो है ना वो माफ कर दें। मास्टर लाइन वॉज काइंड इनफ, मास्टर लाइन जो है वो बड़ा रहम दिल और मेहरबान था, टू गिव ओबो वन मोर चांस, उसने जो है ना ओबो को एक और चांस देने का फैसला किया, टू स्टे इन द जंगल, जंगल में रहने का। द नेक्स्ट डे, अगले दिन, ही हेल्प्ड ओना टू मेक मफिन्स, उसने मदद की ओना की मफिन्स बनाने में, एंड अदर्स, और दूसरों ने, इन डेकोरेटिंग द पार्टी हॉल, दूसरों ने पार्टी हॉल जो है ना वो सजाने में मदद की। ऑल एनिमल्स सेलिब्रेटेड, तमाम एनिमल्स ने सेलिब्रेट किया, यानी मनाया चिकी की विक्ट्री, चिकी की शानदार फतह को, या फतेह को, विद ग्रेट फन, बहुत मज़े के साथ, एंड क्लायर, और बहुत ही लुत्फानंदोज़ होते हुए, या बड़े ही मिजाह के साथ, या बड़े ही मज़े के साथ।